चिड़िया सब्जी में बहुत सारा मिर्च मिला देती है। उसकी ये हरकत टुनटुनी चिड़िया देख लेती है। बस बहुत हो गया टुनटुनी, मैं कल ही तेरा एडमिशन किसी बोर्डिंग स्कूल में करवा देती हूँ। तू दिन भर बहुत ही नटखट होती जा रही है, अब वही जाकर शरारत करना। बोर्डिंग स्कूल का नाम सुनते ही टुनटुनी चिड़िया रोने लगती है। माँ, बस इस बार मुझे माफ कर दो, मैं आगे से अब कोई शरारत नहीं करूँगी। तू हर बार यही कहती है टुनटुनी, लेकिन फिर शरारत करना शुरू